नमस्कार। नहाने लग गया मिट्ठू अपना। हाँ हाँ, नहीं नहीं करो, शाबाश। पापा जी का बेटा मिट्ठू नहीं नहीं करेगा। हाँ, अच्छा बच्चा मिट्ठू नहीं नहीं करेगा। बहुत शानदार तरीका ना, देख आँख खोल खोल के। हाँ शाबाश। बरसात आ गई भाई मिट्ठू के लिए। हाँ, मिट्ठू के लिए बरसात आ गई भाई। हाँ शाबाश। सर्दियों में दिक्कत होती है, अभी तो रोज का नहावा है। सर्दियों में एक दिन छोड़ के नहाना पड़ेगा कर सी, ठंड पड़ने लग जाएगी। अभी तो भयंकर गर्मी है, 1.5 साल को तप है।